हेलो फ्रेंड, मेरा नाम धीरज है। मैं स्वागत करता हूं आपका चैनल फॉर यू पे फ्रेंड। आज मैं आपको इस वीडियो में एक बेस्ट माइक्रोफोन आर्म स्टैंड के बारे में बताने जा रहा हूं, जो काफी बढ़िया आर्म स्टैंड है फ्रेंड। अगर आप यूट्यूबर हैं, अगर आप अपने चैनल के लिए वीडियो बनाते हैं या अगर मान लीजिए आप गाने रिकॉर्ड करते हैं तो यह आर्म स्टैंड आपके लिए काफी बढ़िया होगा। तो चलिए अनबॉक्सिंग में आपको दिखाते हैं इसमें क्या क्या है। तो क्या फ्रेंड, आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बॉक्स आया हुआ है जिसको मैंने अमेजन से बुक किया है। तो चलिए इसको सबसे पहले हम लोग ओपन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड कि सेफ्टी रीजन के लिए यहाँ पे काफी प्रोटेक्शन दिया गया है। चलिए इसको हम लोग यहाँ साइड कर देते हैं। इस बॉक्स में फ्रेंड एक छोटा सा अंदर एक और बॉक्स है। तो चलिए इस डिब्बे को हम लोग जल्दी से ओपन कर लेते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या है। ओके फ्रेंड, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये माइक्रोफोन आर्म स्टैंड है। चलिए इसको हम लोग साइड में रख देते हैं और क्या क्या है इसमें देख लेते हैं। ये देख लीजिए, यहाँ पे क्लिप दिया हुआ है जिसमें कि आप इसको बैक कीजिएगा तो ये वापस यहाँ पे खुल जाएगा। ठीक है, इसी में आपको स्टैंड को फिक्स करना है। तो ओके फ्रेंड, चलिए मैं आपको यहाँ पे सेटअप करके दिखा देता हूँ। तो काफी इजी प्रोसेस है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो क्लिप है इसको आप कोई भी टेबल जहां पे आप इसको फिक्स करना चाहते हैं आप उसको वहां पे लगा दीजिएगा। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे सेटअप करके दिखा देता हूँ कैसे सेटअप होगा। तो यहाँ सिंपल इसको आप यहाँ से ढीला कर लीजिएगा, जितना भी उसका चौड़ाई होगा उस हिसाब से आप इसको यहाँ पे सिंपल अंदर करके इसको टाइट कर दीजिए। अच्छे से टाइट हो जाएगा। देख लीजिए ये टाइट हो गया है, एकदम फिक्स हो गया है। उसके बाद आपको कुछ करना नहीं है, ये आप यहाँ पे जाके इसको सिंपली इसके अंदर पुश कर दीजिएगा तो यहाँ से ये फिक्स हो जाएगा। एक आपको यहाँ पे स्क्रू मिलता है फ्रेंड। तो आपको यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक स्क्रू कसने का एक जगह दिया हुआ है। आपको यहाँ से इसको टाइट कर देना। तो आप इसे टाइट करने से क्या होगा कि ये पार्ट आपका एकदम फिक्स हो जाएगा। उस तरह से फिर आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा आपको किस तरह से रखना है। ये आराम से यह देखिए ये मूव करता है। अगर आप चाहें तो इसको इस तरह से भी मूव कर सकते हैं। मतलब जिधर अगर आप बैठे हुए, मान लीजिए जिधर आपका कंप्यूटर लगा हुआ और आप इसको मूव करना चाहते हो तो वो सिंपली यहाँ से ये मूव हो जाता है और फिर इसको आप जाके इसको यहाँ से फिक्स कर दीजिए। अगर मान लीजिए आपको इसको हाइट देना है तो आप यहाँ से हाइट भी देख सकते हैं, इसको लो भी कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे एक देख लीजिए स्क्रू दिया हुआ है, इसको आप यहाँ से सिंपली जिस हाइट पे आपको रखना है यहाँ से इसको आप फिक्स कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ से फिक्स कीजिएगा उसके बाद ये आपका ये पार्ट जो है आपका फिक्स हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे आपको माउथ लगाना है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आपको सिंपली माउथ यहाँ पे जाके आपको फिक्स कर देना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं काफी इजी से ये सेटअप हो गया है। तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको जिस तरह से एंगल से सेट करना आप उस एंगल से आप इसको सेट कर सकते हैं फ्रेंड। ओके फ्रेंड, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो फ्रेंड।